Welcome back to Map School. Today we are going to learn sounds of animals, यानी कि जानवरों की आवाजें. अब what is this? ये क्या है? Yes, ये एक डॉग है और डॉग कैसे करता है? बाउ बाउ. तो यहाँ पे हमें क्या कहा गया है? A dog says बाउ बाउ, यानी कि एक डॉग जो है वो बाउ बाउ आवाज निकालता है. उसके बाद ये क्या है? वेरी गुड, ये एक कैट है और कैट कैसे आवाज निकालती है? म्याऊ म्याऊ. तो हमें यहाँ पे कहा गया है अ कैट सेज म्याऊ म्याऊ. उसके बाद ये क्या है? वेरी गुड, ये एक काऊ है और काऊ कैसे आवाज निकालती है? ऐसे आवाज निकालती है ना काऊ. तो यहाँ पे हमें कहा गया है कि अ काऊ सेज मू मू. उसके बाद ये एक क्या है? ये एक शीप है और शीप कैसे आवाज निकालती है? बा बा. ऐसे आवाज निकालती है ना शीप. तो शीप का आवाज यहाँ पे क्या लिखा हुआ है हमारे पास? बाबा. ठीक है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे अ शीप सेज बाबा. उसके बाद कौन ही हो करता है? ई हो कौन करता है? Which animal makes the sound of ई हो? Yes, एक डोंकी ही हो करता है ना. तो इसीलिए यहाँ पे क्या बनेगा? अ डोंकी सेज ही हो. उसके बाद वुप वुप कौन करता है? Which animal makes the sound of whoop whoop? Very good, एक मंकी वुप वुप आवाज करता है. तो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा? अ मंकी सेज वुप वुप. अब इसके नीचे आपके पास कुछ फिलिंग द ब्लैंक्स है. आपको ये देखना है कि ये आवाजें कौन करते हैं और उनका नाम आपको इन ब्लैंक्स में जो साउंड ऑफ एनिमल्स पढ़ा है ना, उसके ऊपर से मैं आपको एक छोटी सी पोएम सुनाती हूँ. तो आप उस पोएम को ध्यान से सुनिएगा. सो हियर वी गो. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O, and on that farm he had a dog, E-I-E-I-O. So bow bow here and a bow bow there, here bow there bow, everywhere bow bow. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O, and on that farm he had a cat, E-I-E-I-O. So meow meow here and a meow meow there, here meow there meow, everywhere meow meow. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O, and on that farm he had a cow, E-I-E-I-O. So moo moo here and a moo moo there, here moo there moo, everywhere moo moo. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O, and on that farm he had a sheep, E-I-E-I-O. So baba here and baba there, here ba there ba, everywhere baba. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O, and on that farm he had a monkey, E-I-E-I-O. So whoop whoop here and whoop whoop there, here whoop there whoop, everywhere whoop whoop. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O, and on that farm he had a donkey, E-I-E-I-O. So he ho there and he ho there, here there ho.